दोस्तों लाइक कर दे हमारे इस वीडियो को, इस सफेद बटन को नीला करके। उसके बाद आप प्रेस कर दे हमारे सब्सक्राइब आइकन को, लाल से सफेद कर दे आप इसे। और प्रेस कर दे हमारे इस बेल आइकन को, ताकि हम जब भी कोई नए वीडियो को अपलोड करें तो आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए और आप हमारे वीडियो को देख सकें।